अगर आपको बार बार खांसी आ रही है लेकिन बलगम नहीं निकलता, तो ये सूखी खांसी हो सकती है। सूखी खांसी के मुख्य कारण हैं वायरल इन्फेक्शन, धूल धुआं या एलर्जी, एसिडिटी, ठंडी या सूखी हवा, ज्यादा एसी का इस्तेमाल और कभी कभी दवाइयों का साइड इफेक्ट। रात के समय ये खांसी ज्यादा बढ़ सकती है और गले में जलन रहती है। अगर खांसी 2-3 हफ्ते से ज्यादा रहे या सांस लेने में दिक्कत हो तो डॉक्टर को जरूर दिखाएं। ऐसी ही हेल्थ जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।